अस्सलाम वालेकुम गाइस। आज आए हम टाइगो गाड़ी का डैशबोर्ड खोल रहे हैं और कूलिंग काल डाल रहे। ये स्टीयरिंग सुला दिए, ऊपर के कवर खोल दिए, मीटर के कवर खोल दिए, आजू बाजू के डोर खोल दिए और कूलिंग काल डाल रहे हैं। अब दिखलाते हैं अगले पार्ट में आपको। क्या बोलते बोलो जी, वॉइस कम कर तुम वही वीडियो बना के निकला था बैगन का गरम सॉफ्ट रहता वो गरम गरम में मजा नहीं रहता। वो 8 16 16 8 24 बिस्किट आई, एक दो डजन जबरदस्त बना रहे वीडियो ना। 2 डजन के एक पैकेट 2 डजन की डजन का हिसाब रहता है। अच्छा एक डजन। देखिए बच्चे क्या काम कर रहे हैं, मेहनत पे मेहनत चल रही बच्चों की। क्या है, जरा लाइक कीजिए। वो बच्चे को देखो खाली खुश हो रहा है वीडियो में आतू बोल के। देखो अर्शद भाई क्या काम कर रहे। गाइस इनको छत्ती मारे तक काम नहीं होता, थोड़ा काउंटर होना पड़ता है इनको, नहीं तो बोल्ट खोलते नहीं स्लिप पड़। लागा दो लागा यार, मैं धीरे नहीं दे रहा ऐसा काम करूं तो देखो काम कर रहे तेरा पकड़ो नहीं। A few moments later.